Can I start the presentation? Good morning. Great to see you all this Sunday morning. Krishnakant, thank you so much. Hi, Kea. Good morning, Kea. Good morning. Thank you. Good morning, Yash. Good morning, Krishnakant. Good morning. Okay, great. Okay, Tushar, good morning. I see a lot of new faces. For those of you who don't know us, my name is Gautam and I am from Team Money Matters. I have with me Charmi, who's from Team Money Matters. And this is an informative, educative session for all the children. For all the parents in the room. I'm getting a lot of calls from people who want to enter. So we will start in the next 5 minutes. But till then, I just want to give a small introduction. We are a financial planning firm. And as a part of our, I request everyone to please be on mute. Thank you, Harsh. Thank you so much. Yeah, so this is an initiative of Money Matters. We always had a dream to teach kids to know the importance of money and investing. So as a part of that initiative, this is our first webinar in the series of webinars that we will have for children. Great that all of you could be a part of this webinar. I'm very, very happy about it. I have a couple of things that I would like to request all of you. Please keep a pen and a notebook handy. Hum aapse do teen worksheets. We'll have an exciting worksheet that we'll share with you, which I expect parents to participate with the children and definitely help them preparing the worksheets. They're very simple. Krishnakant, can you take me from another device? I'm sorry? Can you take me from another device? Yeah, if you can log in from another device, I will log in. It is showing that the meeting host will let you soon. Oh, I'm so sorry. Thank you, sir. You're most welcome, host. Yeah, so as I said, there are many people. Yeah, so we have a lot of people in. Great to see so many new faces and so many children. Let's start the webinar. The presentation will be taken by the youngest member from our team, Charmi. Charmi will teach us basics of children and money. With that, I give this presentation to Charmi. Charmi, please start. Thank you so much. हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. सो ग्लैड कि इतने सारे टीम्स ने ज्वाइन किया है. वेरी वेरी हैप्पी. एम आई ऑडिबल? सिर्फ यस और नो बोल दो. सो यस ओके थैंक यू. सो आई विल स्टार्ट विद अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. ओके मुझे अनम्यूट करके सबको आंसर देना है. व्हाट इज मनी? इतना सिंपल क्वेश्चन है. रेगुलरली यूज करते हो पता रहेगा. आर्या व्हाट इज मनी? यश कम ऑन. अरे एवरीडे मनी इज द करेंसी. मनी इज द करेंसी यूज्ड इन इंडिया टू बाय आवर सेल थिंग्स. वाओ ओके अमेजिंग. हर्ष यू हैव समथिंग टू ऐड? We can buy things with money. We need money for needs. Perfect. We need money for needs. Vishrut, thank you so much. So, according to money, to money, buy daily stuff. Yeah. Perfect. Charmi, there are a lot of people saying something. Yes. Okay. Yes, Tushar.
we use money in day-to-day life for our need. Correct. What is your name? Sir, my name is Purvi. Hi, Purvi. Fantastic answer. Thank you so much for the participation. Yes, Charmi. Continue. Yes. So happy. Okay, sabne ekdam mast answer diya. So according to me, money is something like a paper with magical power, because usse aap kitna kuch le sakte ho, right? Agar aapko pizza khana hai, burger khana hai, to you need money for it. Phir agar aapko video games kharidni hai, games kharidni hai, to you need money for it, right? Phir books kharidni hai, to uske liye bhi paise chahiye. To kuch bhi goods matlab kya, basically jisko aap touch kar sakte ho, jo aapka khud ka ho jata hai. Agar aapne suppose डोमिनोज गए, पैसे दिए, पिज्जा लिया, वो आपका खुद का है. गेम स्टोर पे गए, आपने गेम्स खरीदी, तो आपने पैसा दिया, वो गेम आपकी हो गई. सो ऑल द थिंग्स दैट यू कैन टच, यू कैन ओन इज गुड्स. ठीक है, तो आप कितना कुछ ले सकते हो. इफ यू वांट टू बाय एनीथिंग, यू यूज मनी. एंड देन सर्विसेज बाय कर सकते हो, जैसे कि तुम सब क्लासेस जाते हो, कॉलेज जाते हो, ट्यूशन्स जाते हो, तो यू पे फीस, राइट? सर्विसेज जो हम लोग देख नहीं सकते या फिर टच नहीं कर सकते, बट वी नीड इट. लाइक जैसे कि टीचिंग हो गया, हेयर कट करवाने जाते सैलून में, राइट? तो वो भी एक सर्विस हो गई. तो अगर आपको कुछ भी गुड्स या सर्विसेज लेनी है, तो उसके लिए क्या चाहिए होता है? पैसा चाहिए होता है. तो इट इज अ पेपर विथ मैजिकल पावर, बिकॉज यू कैन हैव व्हाटएवर यू वांट. लाइक यू कैन बाय व्हाटएवर यू वांट विथ मनी. वन सेकेंड, मे बी समवन वांट्स टू जॉइन. ए क्लाइंट का कॉल है. वन सेकेंड, I'm adding in people. I still see a lot of people joining in. Okay. Yeah. I just continue. Charmi. Yeah. Okay. Very sorry. So money se hum log goods, services, sab kuch buy kar sakte hain. To ye paisa matlab कहीं से तो आया रहेगा ना, इवॉल्व हुआ रहेगा, कहीं से तो आया रहेगा, ऐसे ही तो झाड़ पे उगा नहीं रहेगा. तो पहले पैसा वगैरह कुछ नहीं था, अभी हमारे पास पैसे पहले नहीं था. पहले क्या यूज होता था? बार्टर सिस्टम यूज होता था. बार्टर सिस्टम मतलब कि सपोज आप आज स्कूल में गए, ठीक है, एंड आपके पास टिफिन में है सैंडविच, एंड योर बेस्ट फ्रेंड हैज गॉट बर्गर, ठीक है. तो अभी आपने कल ही सैंडविच खाया, तो यार लाइक मेरे को सैंडविच नहीं खाना है, मुझे कुछ बर्गर खाना है. तो आप आपके फ्रेंड को पूछते हो कि यार सुन ना, मुझे तेरा बर्गर खाना है, कैन यू हैव माय सैंडविच, अपन एक्सचेंज कर ले टिफिन. तो बोलता है ठीक है. तो आपने वो एक्सचेंज कर दिया, राइट? तो अगर एक चीज के लिए आप दूसरी चीज एक्सचेंज कर दो, दैट इज कॉल्ड बार्टर. तो पहले के टाइम में अभी जो पैसा है वो नहीं होता था. पहले के टाइम में ऐसे कुछ चीज के लिए दूसरी चीज एक्सचेंज की जाती थी. मतलब कि सपोज मैं शुगर बेचती हूँ एंड आपके पास आप फ्रूट बेच रहे हो, तो मैं आपके पास आऊंगी एंड आपको बोलूँ कि मुझे फ्रूट्स चाहिए, आप शुगर एक्सचेंज में लोगे? तो आपने बोला ठीक है. तो आपने शुगर ले लिया और मैंने फ्रूट्स ले लिया. तो ये हो गया बार्टर. अभी मेरे को नेक्स्ट डे वापस फ्रूट खाने की बड़ी इच्छा हो रही है, तो मैं वापस आई. वापस मैंने बोला कि सुन, मुझे ना चाहिए फ्रूट्स, तो आप शुगर ले लो. तो आपने बोला कल ही तो दिया था आपने, अभी मैं क्या करूँ वो शुगर का, मेरे पास ऑलरेडी पड़ा है, मुझे नहीं चाहिए, आप किसी और फ्रूट वाले को ढूंढो. इसमें क्या प्रॉब्लम आती थी कि अभी तो मैं कॉल करके पूछ सकती हूँ किसी को भी, आर्या सुन ना, तेरे को शुगर चाहिए क्या, मेरे पास फ्रूट है, ऐसा बोल सकती हूँ, राइट? अभी तो कॉल कर सकती हूँ, पर पहले के टाइम में ऐसा फोन नहीं था, फेसबुक नहीं था, कुछ भी नहीं था. तो मेरे को पूरा घूम के एक फ्रूट वाले को ढूंढना पड़ता था जिसको शुगर चाहिए एंड जो फ्रूट बेच रहे हैं, तो ऐसे किसी को ढूंढना पड़ता था. तो भाई कितना लंबा प्रोसेस हो जाता, कितना मेरे को घूमना पड़ेगा तब जाकर. Please be a little slow and little clear. I'm getting a lot of messages that you are a little fast. Don't be so fast. Just be a little slow. Okay, sorry. Cool. And be a little loud. Can't hear you. Okay. Am I audible? Should I repeat? No. Continue. Just be slow and a little volume. Thoda bada yaar. Thank you so much. Okay. And this slide, you haven't changed the slide. Evolution of money नहीं दिख रहा है. नहीं, we can't see your, we can see what is money. अभी? No. Okay, I'll reshare my screen.
Now it is visible. Technical glitch. Now it's visible. Is it visible now? It's visible. Yes. Yes. Okay. So can you repeat this again? Yes, I'll repeat. Okay. तो पहले के टाइम पे ना पैसे नहीं होते थे, ठीक है? तो तभी बार्टर सिस्टम यूज होता था. बार्टर सिस्टम मतलब के एक्सचेंज, मतलब कि बेसिकली सपोज आप स्कूल में गए हो और आपका ब्रेक टाइम चालू है, ठीक है, एंड आपने टिफिन में लाया है सैंडविच एंड आपके बेस्ट फ्रेंड ने लाया है बर्गर. ओके, तो अभी आपने कल रात को ही सैंडविच खाया है तो आपको वापस मन नहीं हो रहा है सैंडविच खाने का. तो आपने क्या किया, आपके फ्रेंड को पूछा, सुन ना तू मेरी सैंडविच खाएगा, मैं तेरा टिफिन में से बर्गर खा लेता हूँ. आपके फ्रेंड ने बोला ठीक है चलेगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो आपने आपका टिफिन उसको दे दिया एंड उसका टिफिन आपने ले लिया. तो दिस इज मतलब आपने एक दूसरे के टिफिन एक्सचेंज किए, दैट इज बार्टर. ओके, तो पहले के टाइम में यही होता था. पहले के टाइम में मनी नहीं था तो वो लोग क्या करते थे कि सपोज अब अगर मैं शुगर प्रोड्यूस करती हूँ, मतलब मेरे पास मैं शुगर बेचती हूँ एंड आप फ्रूट्स बेच रहे हो, ठीक है, अगर मुझे फ्रूट्स खाना है, मुझे फ्रूट्स चाहिए, तो मैं आपके पास आऊंगी, आपको बोलूंगी कि मुझे फ्रूट्स चाहिए, आप एक्सचेंज में शुगर लोगे? तो आपने बोला ठीक है, तो मैंने आपको थोड़ा शुगर दे दिया, आपने उसके रिटर्न में एक्सचेंज में मुझे फ्रूट्स दे दिए. तो फिर मैंने फ्रूट्स लेके मैं चली गई. अभी नेक्स्ट डे वापस मेरे को फ्रूट्स खाना है तो मैं वापस आती हूँ आपके पास एंड वापस बोलती हूँ कि आप फ्रूट्स लोगे, मुझे मुझे फ्रूट्स चाहिए, आप शुगर लोगे एंड एक्सचेंज में मुझे फ्रूट दो. तो यू विल बी लाइक, अरे कल ही तो शुगर देके गए थे, मेरे पास तो पड़ा है शुगर, मुझे नहीं चाहिए, आप किसी और फ्रूट वाले को ढूंढो. तो अभी यहाँ पे बार्टर हुआ नहीं हुआ, बिकॉज अभी वो फ्रूट वाला जो है उसको शुगर चाहिए ही नहीं पर मुझे फ्रूट चाहिए. तो अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे दूसरा फ्रूट वाला ढूंढना पड़ेगा. अभी वो दूसरा फ्रूट वाला ढूंढने के लिए अभी तो मेरे पास फोन वगैरह है, तो मैं अभी के टाइम में अगर मुझे फ्रूट वाला ढूंढना है तो मैं तो ऑनलाइन भी ऑर्डर कर लूँ, मैं फोन करके पूछ सकती हूँ कि तुझे शुगर चाहिए क्या, मुझे फ्रूट चाहिए रिटर्न में, ऐसा कर सकती हूँ. पर पहले के टाइम में कुछ भी नहीं था, ना फोन थे, ना फेसबुक था, कुछ भी नहीं था. तो दे हैड टू वॉक, पूरा घूम के कहीं पे से तो एक फ्रूट वाला ढूंढना पड़ेगा जिसको शुगर चाहिए एक्सचेंज में एंड देन वो एक्सचेंज होगा. तो कितना बड़ा टीडियस प्रोसेस है, राइट? तो वहां के लोग ने सबने बोला कि नहीं ये कैंसल, ये नहीं जमेगा, वी नीड सम अदर वे जिससे हम लोग चीजें बाय सेल कर सके, जिससे हम लोग चीजें ले सके. तो वो लोग ने क्या किया कि वो जो शेल्स वगैरह देखा रहेगा आपने, सी के पास शेल्स रहते हैं, फिर टी है, कॉफी बीन्स देखे रहेंगे, वैसे जो प्रोडक्ट्स जो डेली यूज होते हैं वो सारे प्रोडक्ट्स को वो लोग ने कुछ वैल्यू दे दी. मतलब कि सपोज मुझे फ्रूट लेना है, ठीक है, तो मुझे ऐसा मतलब एक डिसाइड हो गया कि चलो पांच शेल्स दिया तो मुझे एक एप्पल रिटर्न में मिलेगा, ऐसा कुछ डिसाइड हो गया. तो ये होने लगा. पर फिर उसमें क्या होता था कि सब चीजों की शेप अलग थी, साइज अलग थी, फिर कहीं पे घूम गया, टूट गया, तो क्या? तो फिर ये भी बोलोगे दिस इज नॉट वर्किंग, वी नीड समथिंग एल्स. तो वो लोग फिर गोल्ड कॉइन के साथ चीजें खरीदने लगे. गोल्ड कॉइन मतलब अभी हम लोग गोल्ड जो संभाल के रखते हैं, तिजोरी में रखते हैं, वो लोग गोल्ड कॉइन से चीजें लेते थे एवरी डे यूज की, सब चीजें लेते थे, सोचो. एंड अभी जो हम लोग कॉइन्स यूज करते हैं कितना हल्का है, राइट? यू कैन इजीली पुट इट इन योर पॉकेट, इजीली कहीं पे भी लेके जा सकते हो, 1 रुपी 2 रुपी का कॉइन. बट गोल्ड कॉइन था वो कितना हैवी होगा, सोचो. तो उसमें क्या प्रॉब्लम आने लगी कि अगर सपोज मुझे वर्ल्ड टूर करना है तो मेरे को एकदम पोटली भर कितना सारा गोल्ड लेना पड़ेगा, फिर वो लेके घूमना पड़ेगा, अगर वो पोटली घूम गई गिर गया तो क्या? तो ये प्रॉब्लम आने लगी, ऊपर से वजन इतना सारा उसका. तो सबने बोला This is not working. We need something else. तो उसके लिए बाद में क्या आया? Metal coins, paper money. Metal coins, paper money मतलब जो हम लोग अभी यूज कर रहे हैं. हम लोग यूज करते हैं 1 रुपए का कॉइन यूज करते हैं, 2 रुपए का कॉइन यूज करते हैं, 10 रुपीज की नोट, 100 रुपीज की नोट. तो ये हो गया पेपर मनी. तो अभी इसमें से तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई. अभी ये इजी टू यूज है, दिखने में भी सब नोट्स का एक सिमिलर, 10 रुपीज की सारी नोट सिमिलर दिखती है. तो ये सब प्रॉब्लम जो पहले की थी वो सॉल्व हो गई, ठीक है. तो अभी अगर मुझे सपोज मेरे पास पैसा है तो मैं उसको तिजोरी में संभाल के रख रही हूँ, पर इसमें भी फिर प्रॉब्लम्स आने लगी, चोरी होने लगी. अगर मेरे को वापस अगर कहीं पे घूमने जाना है, मेरे पास बहुत सारा पैसा है, किसी ने चोरी कर लिया तो ये सब दिक्कत आने लगी. बहुत सारा पैसा कैश में
लेके घूमना पड़ता था. तो सबने बोला इसका भी सोल्यूशन चाहिए, ये नहीं जमेगा, हमको कुछ सोल्यूशन चाहिए. तो इसके लिए बैंक आया. बैंक मतलब क्या कि जहाँ पे आप आपका पैसा संभाल के रख सकते हो, मतलब डिपॉजिट कर सकते हो, संभाल के रख सकते हो. आपको पूरा पैसा लेके आपकी तिजोरी में नहीं रखना है, घर पे नहीं रखना है, चोरी होने का डर रहता है ना, इसके लिए तो आप बैंक में संभाल के रख सकते हो. तो वहां से आया पेपर मनी. ठीक है, तो अभी क्या होता था कि चलो मेरे पास पैसे है, मैं गई और बैंक में जाके मैंने सारे पैसे डिपॉजिट कर दिए. पर अभी कुछ इमरजेंसी आ गया, मुझे पैसे अर्जेंटली चाहिए. तो उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही थी कि अगर मुझे इमरजेंसी में पैसे चाहिए तो मुझे जाना पड़ेगा फटाफट भाग भाग के बैंक में. अभी बैंक में मैं अकेली तो नहीं रहेगा ना, आपने भी पैसे डाले रहेंगे, गौतम सर ने भी पैसे डाले रहेंगे, किसी और ने भी पैसे डाले रहेंगे. अभी वो लोग को भी तो पैसे चाहिए होंगे, तो वो लोग को जब भी विड्रॉ मतलब कि निकालना रहेगा पैसा, तो उसके लिए सब लोग आएंगे. तो इतनी बड़ी लाइन लगती थी. तो अभी मेरे को तो इमरजेंसी है, फिर भी मेरे को वो लाइन में खड़े रहोगी, मेरा नंबर आएगा, बाद में पैसा निकालोगी, कितना टाइम लगेगा. तो सबने बोला कि इसका भी सोल्यूशन चाहिए, नहीं तो हम बैंक में पैसे तो रख रहे हैं पर अगर हमको इंस्टेंट पैसा चाहिए तो कहाँ से निकालेंगे, इतना बड़ा लाइन में खड़े रहे आए, ये तो बहुत दिक्कत की बात है. तो इसके लिए फिर कार्ड जाए, आपने देखा रहेगा कहीं पे भी खाने वगैरह जाते हो तो पापा मम्मी ऐसा स्वाइप करते रहेंगे. सो दैट इज डेबिट कार्ड एंड क्रेडिट कार्ड, गूगल पे, फोन नंबर से डायरेक्ट पता है पैसा ट्रांसफर होता है अभी. तो ये सब इंट्रोड्यूस हुआ. प्रॉपरली आवाज आ रही है ना? हेलो, यस यस, व्हाट वर यू सेइंग? आपका आवाज क्लियर नहीं आया. ओके, यस, इलेक्ट्रिक मनी, प्लास्टिक कार्ड एंड इलेक्ट्रिक मनी आया. सो बेसिकली अभी आपको पता है कि अगर पैसा जब भी कार्ड स्वाइप होता है तो वो पैसा कहाँ से जाता है? डज एनीवन नो? बैंक अकाउंट. बैंक अकाउंट, प्रॉपर, करेक्ट. तो जो कार्ड है, गूगल पे है, ये सब आपके बैंक अकाउंट से लिंक्ड है. तो अगर पैसे वहाँ पे आपने डिपॉजिट किए हैं तो आप इंस्टेंटली कहीं पे भी स्वाइप करके डायरेक्टली ट्रांसफर कर सकते हो, एटीएम से विड्रॉ कर सकते हो. यू डोंट नीड टू स्टैंड इन द क्यू. तो ये सोल्यूशन मिल गया. फिर अभी क्रिप्टो करेंसी आया है. अभी फिलहाल इससे बाय एंड सेल नहीं हो रहा है, पर मे भी आप लोग जब भी मेरे एज के होगे तभी आप शायद क्रिप्टो करेंसी से कुछ खरीद रहे रहेंगे, या फिर मतलब आप गेम्स वगैरह क्रिप्टो करेंसी से खरीदोगे. पर अभी फिलहाल नहीं हो रहा है ये चीज. एंड क्रिप्टो करेंसी इज अ वास्ट टॉपिक, तो इसके लिए हम लोग ना इसके लिए प्रॉपर सेशन रखेंगे. आप सब लोग अटेंड करोगे वो? इट इज वेरी इंटरेस्टिंग. यस और नो? यस मैम. ग्रेट ग्रेट ग्रेट. ठीक है, तो अभी मनी इवॉल्व कहाँ से होता है वो तो पता चल गया, पर मनी आता कहाँ से? वेयर डज मनी कम फ्रॉम? कहाँ से मतलब आता है? डज एनीवन नो? बैंक. बैंक, ओके. स्टेट बैंक ऑफ. सर व्हाट वाज द क्वेश्चन? Where does the money come from? Where does money come from? Job. Ma'am, from work. Ma'am, business. Work. Business, work. Right. Business work. Ma'am, paper. Job. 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 Or किसी को पता है? I'm from. Ma'am, for sports. Okay, good. But initially money जो print करता है that is Reserve Bank of India. आप जो बोल रहे हो वहाँ से पैसा आता है, पर वो कैसे आता है I will explain you that. ठीक है, तो जो money print होता है that is printed by Reserve Bank of India. मतलब कि कौन है आपके घर पे फैमिली में दादा दादी रहते रहेंगे, right? तो वो क्या आपका ध्यान रखते हैं, आपको घुमाने लेके जाते हैं, आपका ध्यान रखते हैं. अगर आप पे गुस्सा किया तो आपको सुनना पड़ता है, आपको बोलेगे कि चलो आज ये आपको नहीं करना, मतलब नहीं करना. आपको बोलेगे ये करना है तो करना ही है. मतलब कि ग्रैंडपा ग्रैंडमा आपका कैसे ध्यान रखते हैं, सब देखते हैं कि आप सही हो, सलामत हो. अगर कुछ गलती करो तो आपको चिल्लाते हैं. वैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इज ग्रैंडपा ऑफ ऑल द बैंक्स. ओके, वो ध्यान देते हैं कि कुछ भी गड़बड़ नहीं हो रही है, कोई भी बैंक्स में कोई इशू नहीं आ रहा है, सब जो भी लोग हैं उनको प्रॉपरली पैसा मनी फ्लो हो रहा है, वो सबका जो ध्यान रखते हैं दैट इज ग्रैंडपा बैंक, दैट इज रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. तो वो क्या करते हैं, वो पैसा प्रिंट करते हैं. मतलब कि अब सपोज अभी 200 का नोट है, ठीक है, अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने
Yes, please. Sorry, sir. Yeah, okay. सब लोग म्यूट कर दो ना, आवाज आ रही है इसलिए. Have you changed your slide? We are still on evolution of money. Yes, I don't know ये क्यों ऐसा दिखा रहे. One second. Let me see कुछ. Can you confirm that every slide change so that? Okay, sure. One second. Okay, is it visible now? Yes. Okay. I'm sorry. So, sorry to disturb you. At every slide change, please confirm if the new slide has come. There may be some technical problem, but continue. Okay, ठीक है. तो जो पैसा है वो आरबीआई प्रिंट करता है, ठीक है. तो सपोज 200 का आरबीआई ने 1000 नोट प्रिंट कर दिया, ठीक है. अलग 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 बैंक्स में वो पैसा चला गया. अभी आपका बैंक अकाउंट एक बैंक में है, आप गए बैंक में और आपने उसमें से 200 रुपीज विदड्रॉ किया, ठीक है. एक नोट 200 का विदड्रॉ किया. अभी आपको बड़ा वाला डेरी मिल्क फ्रूट एंड नट का चॉकलेट लेना है, तो आप शॉपकीपर के पास गए, आपने वो 200 रुपीज लिया, शॉपकीपर को दिया एंड यू गॉट द चॉकलेट. आपने 200 रुपीज स्पेंड किया एंड आपको चॉकलेट मिला रिटर्न में, ठीक है. अभी वो जो शॉपकीपर है उसको हेयर कट करवाना है, तो वो किसके पास जाएगा? बार्बर के पास जाएगा. उसने हेयर कट करवाया और उसने उसको 200 रुपीज दिया, तो वो 200 रुपीज अभी वो चला गया बार्बर के पास. अभी सपोज वो जो बार्बर है उसको पिज्जा खाना है, तो अभी वो चला गया डोमिनोज में, तो उसने 200 के पिज्जा खाए और वो पैसे उसने 200 डोमिनोज वाले को दे दिए. ये 200 रुपीज इनिशियली किसके थे? अपने बैंक से निकाले थे, आपके थे, करेक्ट. एंड फिर वो किसके पास गए? शॉपकीपर के पास गए. वो सेम 200 रुपीज किसके पास गया? बार्बर के पास गया. हाँ, वही सेम 200 रुपीज किसके पास गया? डोमिनोज के पास गया, करेक्ट. तो मनी एक बार, वी आर नॉट सपोज टू मेक मनी, सैलरी वो सबसे वो पैसा जो है वो रोटेट होके आता है. आपने बोला बिजनेस से पैसा आता है, तो वो रोटेट होके आ रहा है. पैसा मनी इज मेड बाय आरबीआई, वो प्रिंट कर दिया है उन्होंने, नाउ दैट इज इन द सिस्टम. वो रिवॉल्व हो रहा है फ्रॉम वन पर्सन टू द अनदर पर्सन. अगर मैंने आपके पास से कुछ लिया तो आई विल गेट अ गुड और सर्विस इन रिटर्न और मैं आपको पैसा दूंगी. अभी आपका चॉइस है कि आपको वो स्पेंड करना है पैसा, कलेक्ट करना है, क्या करना है, बट इट इज ऑलरेडी इन द सिस्टम. सैलरी वो सब जो आ रही है वो रिवॉल्व होके आ रही है, इट इज नॉट न्यू मनी दैट इज मेड. ओके, एक है पैसा जो सिस्टम में जो रिवॉल्व हो रहा है फ्रॉम वन पर्सन टू दी अनदर पर्सन, करेक्ट. तो बेसिकली वी आर नॉट हियर टू मेक मनी. जो ऐसा बोलते ना, यू नीड टू मेक मनी, वी आर नॉट हियर टू मेक मनी, वी आर हियर टू कलेक्ट मनी, वी आर हियर टू अर्न मनी. तो अगर आई एम चेंजिंग द स्लाइड, इज इट विजिबल नाउ? हाउ डू वी अर्न मनी का स्लाइड? No, it's not. Now? Yes. Yes. How do we earn? Now we can see how do we earn money. How do we earn money? अभी मम्मी पापा तो कमाते हैं, हम लोग कर सकते हैं क्या? हम लोग तो स्कूल में हैं. Can we earn money? Yes or no? पहले तो ये बोल दो. Yes. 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 How? How? By selling market. By doing some small works of our house. Nice. And? No, we cannot earn money. Who said no? Okay, any other way जिससे हम लोग पैसा कमा सकते हैं? No, we can do hard work. Okay. We need to do hard work, right? And so who thinks? How many of you think you cannot earn money? Only question only for children. We are very small. We cannot earn money. ऐसा किसको लगता है? You can answer in the chat box. Ma'am, I have a doubt. Yes. Tell me. Ma'am, after RBI prints money, how it is distributed in public? So basically, RBI money print करके बैंक्स को देता है, ठीक है. अभी बैंक्स के अंदर ऑलरेडी वो पैसा है. इसमें डिपॉजिट एंड लेंडिंग का भी होता है. अभी हम लोग ने पैसा बैंक में डाला, दैट मनी इज यूज टू लोन, पता है आपको? यस मैम. हाँ, तो अभी सपोज अभी मैंने 100 रुपीज डिपॉजिट किया, ठीक है. तो अभी बैंक
थोड़ा बहुत इंटरेस्ट हमें देते हैं, हम लोग ने अकाउंट में पैसा रखा है तो इसके लिए ना 4%, 2%, 3% हमें बैंक इंटरेस्ट देगा, बिकॉज हम लोग ने पैसे दिए है बैंक को। अभी बैंक क्या करेगा वो पैसे का, वो पैसा वो किसी और को देगा, लेंड करेगा, करेक्ट। तो मतलब कि बेसिकली लोन देगा किसी को, तो उसके पास से उसको इंटरेस्ट मिलेगा। अभी बैंक भी एक बिजनेस है, ठीक है, वो भी कमाने के लिए बैठा है। जैसे कि हमको अर्न करना है पैसा, तो उसको भी अर्न करना होगा पैसा, तो वो क्या करते हैं हम लोग के पास से पैसे कलेक्ट करते हैं और किसी और को लोन देते हैं। तो ऐसे मनी वो रिवॉल्व होते रहेगा, हम लोग किसी ने पैसा डिपॉजिट किया, किसी और ने लोन लिया, तो अभी जो लोन जिसके पास से ले रहे हैं उनके पास से इंटरेस्ट चार्ज करते वो लोग। मतलब कि His question is how do the bank, I mean how does the money come in our hand? So the answer, Yash, is that RBI gives the money to your bank and you take it out from the ATM. Your mom and dad will take it out from the ATM and it will come in our hand. That's it. Okay, thank you. Continue. Yeah, so I will give you a formula जिससे आप पैसा कमा सकते हो, ठीक है, how you all can earn money. So saving people's time, ये बहुत important skill है. आप सबको Zomato. Your slide is. Okay. Wait. Now? No. Is it visible now? Yes. Yes. Okay. Saving people's time. आपको Zomato पता है? Yes. Everyone knows Zomato? Yes. Swiggy? Yes. सबको ये पता है क्यों? क्यों ये apps इतने famous है? Because they are saving people's time. Basically, जब भी Zomato Swiggy नहीं होता था, ठीक है, तभी अगर मुझे खाना पार्सल चाहिए, अगर मुझे ऑर्डर करना है खाना, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ता था, मुझे रेस्टोरेंट में जाना पड़ता था, फिर मेन्यू देखना पड़ता था, देन आई हैड टू सिलेक्ट वन आइटम, बाद में उसको मैं बोलूंगी कि आप ये बना के दो, बाद में वो बनाएगा, बाद में वो पार्सल बनाएगा उसका, उसके बाद में पैसे दूंगी, बाद में लूंगी, देन आई हैव टू कम बैक होम एंड देन आई कैन इट, राइट। तो अगर पहले मुझे खाना डायरेक्ट घर पे खाना है, ऑर्डर करना है, तो मुझे इतना लंबा प्रोसेस ये करना पड़ता था, फॉलो करना पड़ता था, एंड मेरा कितना ज्यादा टाइम जाता था। तो Zomato से अभी क्या कर सकते हैं, यू कैन जस्ट ओपन द ऐप, ऑर्डर किया आपने, मेन्यू देखा, एंड बाद में Zomato विल टेक केयर ऑफ द डिलीवरी, वो खाना लेके आएगा, और तब तक जब तक जितना टाइम वो खाना आता है तब तक यू कैन डू योर वर्क। तो ये एप्स इसलिए इतने फेमस है बिकॉज दे आर सेविंग पीपल्स टाइम। तो आप लोग को भी, अभी सपोज आपके नेबर है, ठीक है, उनके पास टाइम नहीं, उनके पास डॉग है, तो आपको अगर उसके डॉग को आप वॉक करवाने के लिए लेके जा सकते हो, अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है। तो बेसिकली यू कैन सेल योर टाइम टू सेव पीपल्स टाइम। अगर आपके आजू बाजू कोई सपोज कोई आपका बड़ा भाई या कोई है, तो उसका असाइनमेंट लिख सकते हो, उसको अगर टाइम नहीं है तो यू कैन राइट हिज असाइनमेंट। उसके लिए आपको बोलना है कि मुझे रिटर्न में पैसे चाहिए, ठीक है, बिकॉज यू आर डूइंग मेहनत, राइट। तो ये कर सकते हैं। सो यू कैन सेव पीपल्स टाइम बाय सेलिंग योर टाइम। देन सेलिंग योर स्किल्स, मतलब कि सपोज आप बहुत अच्छा गाते हो या फिर बहुत अच्छा डांस करते हो, पेंटिंग बहुत अच्छी करते हो, तो यू कैन पेंट समथिंग एंड देन वो सेल कर सकते हो। देन सेलिंग गुड्स और सर्विसेज, गुड्स मतलब सॉरी देयर सीम्स टू बी अ टेक्निकल प्रॉब्लम, गिव मी 1 मिनट, आई विल ट्राई टू सॉल्व इट, थैंक यू। Hello. Yes, and we are back. Tell I am me. Very sorry. That's okay. Your session made me... okay. Share your screen. I'll share my screen. Yes. Is it visible? Yes. Okay. So, कहाँ पे थी, कोई मुझे याद दिलाएगा? Selling your skills. या सेलिंग योर स्किल्स, मतलब कि आपको पेंटिंग वगैरह अच्छा आता तो आप वो बेच सकते हो। नो नो, वी वर सेलिंग गुड्स और सर्विसेज। आई एम वेरी ग्लैड कि आप सब सुन रहे हो, मतलब
Okay, good. Selling of your skills, selling goods yes. or services. मतलब कि आपने ग्रीटिंग कार्ड वगैरह बनाया या फिर हैंडमेड गिफ्ट्स बना सकते हो, चॉकलेट्स बना सकते हो, सर्विसेज. मतलब मैं आपको मेरी स्टोरी बोल रही थी कि मेरी फर्स्ट अर्निंग क्या थी. ध्यान नहीं आपका. ओके तो बेसिकली मैं जब 8th स्टैंडर्ड में थी तभी बाजू में एक 4th स्टैंडर्ड का बच्चा रहता था, ठीक है. तो उसको मैं मैथमेटिक्स सिखा. हेलो, यस वी कैन हियर यू शर्मा. Is my screen अच्छा? ओके, my video is off, I guess. One second. Yes. Yeah. Okay. So तो मैं उसको ये मैथमेटिक्स सिखाती थी. तो उसने उसके फ्रेंड्स को बोला कि मेरे बाजू में एक दीदी रहते हैं जो बहुत अच्छा सिखाते हैं. उसके फ्रेंड्स भी आने लगे सीखने के लिए. तो ऐसे करके मुझे समझा कि आई कैन टीच वेल. तो इसके लिए फिर मैंने मतलब आई स्टार्टेड टेकिंग ट्यूशंस. तो मेरा जो फर्स्ट अर्निंग था दैट वाज 200 रुपीस एक महीने का. मुझे एक क्लास लिया था तो उसके लिए मुझे मतलब एवरी डे मैं क्लास लेती थी, उसमें मुझे 200 रुपीस वॉज माई फर्स्ट अर्निंग. ओके, तो आप लोग भी कर सकते हो. आपके आपसे जो यंग है उसको पढ़ा सकते हो, करेक्ट. सो देर आर सो मैनी वेज. Taking tuitions, writing assignment, blogs. Blogs मतलब if आप article बहुत अच्छा लिखते हो तो आप suppose आपने XYZ topic पे एक अच्छा सा article लिख दिया, ठीक है. अब अगर मुझे वो article के बारे में जानना है तो मैं Google पे search करूंगी. आप कोई भी website खोलते हो तो पता है बहुत सारी advertisement दिखती है side में, देखा है आपने. कोई भी website खोलोगे तो side में बहुत सारी Amazon ये वो दिखता है, करेक्ट. तो अगर मैं suppose वो एक कोई भी advertisement पे क्लिक कर रही हूँ, ठीक है, एंड वहां से सपोज अमेजोन की एडवर्टीजमेंट थी और कोई एक प्रोडक्ट मैंने बाय किया तो आपको ना कमीशन मिलता है उसके अंदर. तो इसको ये ऑनलाइन अगर आपने आर्टिकल अच्छे से लिख दिया तो ऐसा ब्लॉग के थ्रू आप कमा सकते हो. ये कैसे करना है अगर आपको करना है सीखना है तो आप ये सब कुछ चीज हैंडमेड गिफ्ट ग्रीटिंग कार्ड सब कुछ यूट्यूब पे अवेलेबल. आप वहां से सीख के बाद में स्टार्ट कर सकते हो अगर आपको ऑलरेडी नहीं आता है तो. कॉपी राइटर ये जो रहता है ना माउंटेन ड्यू का एड है जैसे कि डर के आगे जीते, ये जो छोटे छोटे जिंगल्स वगैरह रहते हैं वो सब जो है वो कॉपी राइटर्स लिखते हैं. तो आप वो लिख सकते हो अगर आपका ब्रेन क्रिएटिव है तो आप ऐसा कुछ जिंगल्स लिख के समझ के बेच सकते हो एक कंपनी को. सो देर आर सो मैनी वेज. एंड अगर अभी सपोज आपको एक टास्क देती हूँ, ठीक है, अगर आपको दिवाली में अर्न करना है तो आप कैसे करोगे. बहुत कुछ होता है दिवाली में, राइट. तो आपको क्या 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 राइट. एंड चार्मी होल्ड, आई वांट व्हाटएवर दीज आर द फोर आइडियाज दैट वी हैव गिवन यू चिल्ड्रन. बेस्ड ऑन दैट एनी वन आइडिया और एनी टू आइडिया व्हाटएवर कम्स टू योर माइंड कि आप क्या करोगे जस्ट राइट डाउन इन द चैट बॉक्स व्हाट विल यू डू और व्हाट डू यू थिंक दैट कम्स टू योर माइंड. Will you like to save people's time? Would you like to make money by selling your time? Or do you have any skills which you could use? Any idea that comes to your mind? I'm waiting in the chat box for everyone to answer. Sir, can you repeat the question? Yeah, the question is, these are four ideas. Parents, I want you to talk to your children or ask them the question. इसमें से कौन सा आइडिया उनको पसंद आता है और उनके दिमाग में क्या आता है. अगर नहीं आता है इट्स ओके, बट वी जस्ट वॉन्ट यू टू थिंक दैट वॉट कैन यू डू. या I am getting answers like selling goods. No, I want you to give me an idea. If you are telling me selling goods and services, what will you do? Okay, Vishrut is telling me that he will be painting. I want ideas like this. Ruby, when you are saying selling your skill, what skill are you talking about? Which skill? What skill? Okay, paint Dia. Great, Arya. Thank you so much. Fantastic. Oh, Mike. Paint Dia. Okay, what Harsh, what will you do on YouTube? What will you do on YouTube? I'm making a note of all the ideas that are coming. Sir, we can upload videos about knowledge. What knowledge? Can you be more selling specific? Selling goods or services or saving people's time.
Okay, great. So you'll make small videos on these ideas, correct? Yes. Bhuvi, again, Bhuvi will make lamps and sell them. Make a note of all that you're saying in your diary. Take care of my neighbor's dog. Okay, great. Karanveer, selling skill art classes. Oh, wow. That's a new one. Great. Fantastic. Great ideas, guys. Yeah, Charmi. Continue. See, we have so many ideas. So now you have ideas also, right? So, aapko abhi execute karna hai ye cheez ko. So, can you all please, yes. So, aapko ideas to mil gaye. Abhi itne sare ideas hai. So, abhi aapko isko execute karna hai. So, main aap sab, I want you all, each one of you, to message me, call me or mail karna hai aapko. Ki aapne kaun sa idea execute kiya hai aur kahan se aap on kar rahe ho. I'll wait. Theek hai? Main, jitna bhi time lena aap le sakte ho. मैक्सिमम एक महीने में स्टार्ट करो. दिवाली आ रही है, राइट? मैंने स्लाइड चेंज किया है, दिख रहा है क्या? नहीं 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 दिख रहा है चार्मी. ओके, अभी दिख रहा है? यस, दिवाली का स्लाइड, रियाज वगैरह दिख रहा है? ओके, या सो अभी दिवाली आ रही है, तो उसमें भी आप अपने आइडियाज दिए है, जैसे कि चॉकलेट बना लिया, आप गिफ्ट देते हो एक दूसरे को, तो चॉकलेट गिफ्ट कर लिया, फिर दिया पेंट किया, पेंटिंग्स बेची या फिर हैंडमेड गिफ्ट बना दिए. तो ये सब आपको एग्जीक्यूट करना है. एंड आई विल वेट कि आप सब लोग मुझे कैसे ना कैसे कांटेक्ट करें. फोन नंबर है आपके मॉम डैड के पास हमारा, तो या फिर आप ऑफिस भी आ सकते हो. ठीक है, आपको फर्स्ट अर्निंग आपको कमाना है एंड मुझे कॉन्टेक्ट करना है. ठीक है, और मुझे बताना है. ओके, यस, सब करेंगे? यस, नो? यस. ओके, आई विल वेट. ओके, यस. तो अभी कितना कुछ हम लोग ने बात कर ली ना. एक गेम खेले? यस, विल प्ले वन गेम. ओके, यस. सो यू ऑल नीड टू प्लान अ वीकेंड ट्रिप. आपके फैमिली के साथ जाना आपको. ठीक है, आपको चाहिए तो आप आपके पेरेंट्स को भी इंक्लूड कर सकते हो. पेरेंट्स को भी बोलो, पेरेंट्स के साथ बैठ के एक मस्त सा फैमिली ट्रिप प्लान करना है. एक आपको डेस्टिनेशन डिसाइड करना है, आपके घर से लेके वो प्लेस तक जाना और वो प्लेस से रिटर्न आपके घर तक आओ. उतना पूरा जो ट्रिप है वो आपको 15,000 रुपीज. ओके, आई एम गिविंग यू 15,000 रुपीज. इतने में आपको पूरा ट्रिप एक प्लान करना है एंड पूरा एक्सपेंसेस वगैरह सब कुछ बाइफोकेट करके आपको मेरे को बताना है कि ये 15,000 में आप कहाँ पे जाओगे, कहाँ पे रहोगे, कितना खाने में पैसा जाएगा, सब कुछ एक प्रॉपर मस्त सा प्लान करके आपको मुझे बताना है. ठीक है, आई एम गिविंग यू 5 मिनट्स. ओके, सो दिस एक्सरसाइज इज ऑल्सो फॉर द पेरेंट्स हु आर देयर इन द रूम. प्लीज in the notebook, make a note, let the children do it, just ask them the right questions, be as specific as possible. Aapko unko sawal puchna hai ki humko ek weekend trip pe jana hai and they are going to be the ones who will do the planning. Let them do the planning. If you think they are going wrong somewhere, ask them the right question. The amount can you that see this? Yes. Can you see the slide of plan a weekend trip? Yes. Yeah, yes. So the amount is 15,000 and you have 2 days, Saturday and Sunday. Okay, you can choose any destination, but you have 15,000. Yeah. Yes. Okay, the time starts now. Now. चार्मी कितना, 5 मिनट? 3 मिनट? हाँ, 5 मिनट. 5 मिनट, लेट्स डू इट इन 3. अच्छे से सोचना, अच्छे से प्लान बनाओगे शायद मॉम डैड लेके भी जाएंगे नेक्स्ट वीकेंड. अच्छे से प्लान करो. एनीवन हैज एनी क्वेश्चंस, प्लीज फील फ्री टू आस्क, वी आर हियर फॉर यू. Yes, Harsh. Yes, if we are going in the trip, in the car we need petrol, so can we count that money also? Yes, sir. Yes, we need to count everything. Very, very, very good question. Okay. Every small detail you have to plan.
और क्या क्या लगेगा आपको जाने के लिए? थिंक. फूड. ओके करेक्ट. वाटर. वी नीड पेट्रोल. वी नीड पेट्रोल, डीजल और टू फूड एंड वाटर. वी नीड मे व्हीकल. व्हीकल एंड ट्रैवल. To travel and we need a hotel to live. You just ask. No. You make a note. You make a plan by yourself. If there is any question, you can ask us. Yes, you need to make full plan. कौन से सैटरडे को कितने बजे निकल रहे हो, कितना पैसा कहाँ पे खर्च हो रहा है, सब कुछ, एवरी डिटेल. ओके. घर से निकल के घर से घर पे आने तक आपका क्या क्या खर्चा होने वाला है, is what you are planning. 5 मिनट है आपके पास. Come on. We are completing 2 minutes. Yes, Varnima, travel. Imagine करिए कि आप घर से बाहर निकल रहे हो, आप एक ट्रिप प्लान कर रहे हो. क्या क्या चीजें का प्लान करना आपको पड़ेगा? And parents, please let them think. Please don't give them ideas. Ask them the right questions. Sir, you come. I'm done. Oh, yeah. Who's this? Who's done? Sir, Harsh. Done. Who's this? Sir, I'm. I can't see. Harsh. Hi, Harsh. Fantastic. Harsh is done. Okay, we'll wait for. We still have 2 minutes. We'll wait for other children also. Okay, Harsh. And Harsh, because you're done, I will ask you to share your thoughts first. How did you plan? Okay, sure. Currently, Rivan, you are done. Sir, can I come in a minute? Yeah, sure, no problem. Sure. Last 2 minutes left, dear friends. Sir, आप भी plan करो. Also, you need to tell one trip, whole idea. I'm sorry. आप भी plan करो. कर रहा हूँ. आप भी share करोगे last में. Done. Who's this? Vishrut Ram. Vishrut, fantastic. So second person who gets a chance is Vishrut. I'm also done. Who's this? Arya. I'm also done. Arya. Oh. Okay, last 30 seconds. Come on. Done. One more person. One more. Patafat. Who's this? If once you are done, can you put done in the chat box, please? Oh, wow. Arya done. Ajina done. Karanveer done. Harsh, humko to pata hai. Great. Okay. Time's up. Great. Oh, wow. We already have a detail. Kaun hai bhai? Thank you, Yash. Harsh, can you can you tell us what all things have you planned? Yes, sir. You can either type in the chat box and also tell us, explain us ki aapne kya kya plan kiya. Sir, I will explain you. Yes, please continue. Yes, sir. When we travel, we need a traveling food like chips, then fruits, so that. And then and some water,
drinks. Mm. And when we are traveling, we need medicines or when someone vomits or something. Okay, like. Correct. And petrol for the vehicle or okay. diesel. How much money have you kept aside for your medicines and your chips? Sir, 500. Chips and medicine 500. Okay, so 14,500 left. Aage bolo. Sir, then when we reach at the hotel, we need to have lunch and breakfast, everything like that. Okay. And we need rooms to live, so we can how rest. Much, how much is your budget for the rooms? You need to tell the amount. I'm calculating. Okay, 15,000 uh-huh. mein se main minus kar rahi hu. ठीक है हर्ष तो आप लाइक 5000 लाइक 5000 और yes, और 5000 यस 5000 हर्ष दिस सेशन इज अबाउट मनी सो वी आर गिवन यू अ बजट आई नीड हाउ मच मनी यू गोना टेक फॉर एवरीथिंग वी वांट टू सी हाउ डिटेल एंड हाउ क्लियर यू आर थिंकिंग 5000 फॉर दैट होटल एंड लंच नो फॉर फूड आई टुक लाइक 5000 and for booking I took 2000. Okay. And for the petrol 4000. 4000. Okay. 7000. Char mein kitna hua? $4,000. Charmi, your voice is not audible. Now? Am I audible? Switch off your camera. Switch off your camera. Bolo, bolo. Am Hersh? I audible? Yes. Hersh, total kitna hua aapka? Sir, just a minute. I have calculated here. Sir, 4,500. 5,000 तो लंच पे गया था 2,000 तो आपका बुकिंग में गया तो उधर ही आपके 7,000 हो गए ना यस सर देन फॉर पेट्रोल एंड दैट पेट्रोल 4,000 यस सर एंड चिप्स एंड मेडिसिन फॉर 500 टोटल कितना हुआ सर जस्ट अ मिनट $11,500 Sir, remaining $4,500 Wow, you were able to save $4,500 Yes, sir. Great. No, you have saved $3,500 Huh? Sir, he saved $3,500 $3,500 Yes, sir. आपने 3,500 बचा है. Can you, Harsh? Yes. Can you repeat your plan? Because mera to disconnect ho gaya tha. I'm very sorry. Charmi, I've made a note of it. He saved 3,500. I made a note. Okay. Who was the second person who said he's done? 3,500. Sir Karanveer. Me. Vishrut. Vishrut was the one. Okay. Vishrut, you're joining us from Pune, right? Yes. Wow. Yes, Vishrut. Tell me, how did you plan? I will plan per night 4,000, food 2,000. Hold on. 4,000 for? Per night. Okay. So that's 8,000. For? Food 2,000. Okay. Water park 1,000. Oh, you're going to a water park. Okay, 1,000. Going there, coming 500 means 1,000. What have you considered in this 1,000? 500 में क्या-क्या consider किया आपने? Petrol? Yeah, petrol 500 and coming 500. Okay, going 500 petrol and coming 500 petrol. Okay, yes. Continue. Going beach 200. Okay. Going to shopping 1,800. हो गया? कि कुछ बाकी है? I saved 1,000. But place कौन सा बोला आपने? Goa.
Goa. Destination, what is the destination? I know, but no. I was already near Goa. Where? I was already near Goa, that's why. Okay, so you are staying in Goa. Okay, and... okay, so you are assuming also that you are near Goa. Nice, very smart. Very smart. Okay, very smart. Karanveer, do you want to go next? Karanveer, sir, I'm calculating. Oh, you're calculating. Yes. Movie, you want to try? Yes, sir. Yes, tell us, Movie. Tell us, Movie. Sir, so in all my, you have gave me 15,000. It's all my money. So I will not spend it all. I will save some for my next trip. So I am going to Lonavala. Oh my God, amazing. For travel, I have given 4,000 for coming and going. For food on Saturday, Sunday. So on Saturday, I will do breakfast at my home and 5,000. Then I will start my journey. So lunch at somewhere I will do of 500. Then dinner at Lonavala 600. On Sunday for breakfast, I will do 400, lunch 500, and dinner also 600. So stay is 2,000 for one night. Actually, I will come back on Sunday. Extracurricular activities, I will do 1,000 rupees. And some means I will buy something for 100, 200 like this. So in all my budget will be, so I have say, I have spent 9,800. Yes, 9,800, and I have saved, and that remain I will save for my next trip. Wow. Nice. Great. I want to just give a last chance. She saved 5,200. Oh my God. Very nice. Okay. I have many people who've given us, many children who've given us their thing in chat. I really appreciate that everyone has mentioned the details. I want to be a little partial. Can I give my daughter Arya a chance? Yes. Charmi? Yes, sir. Yes, Arya, please. Okay, so I have 15,000 right now, and I have spent it on hotel planning, stay 6,000, and then food expenses. Arya, I can't hear you. Can you be a little loud, please? Okay. Now can you hear me? Yes. Okay, so I have 15,000, and I have spent it on hotel planning, stay 6,000, then food expenses 3,000, and traveling expenses 1,000, and then sightseeing like boat ride, horse ride, stargazing, that will be 2,500, and shopping 2,500. So I have spent all my 15,000. Fantastic, great. Thank you so much, Arya. That was really, really nice. Everyone, there were so many things that we could learn from all of you. Charmi, you want to add anything to this? Yes. So, sabka plan bahut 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 mast tha. But there are few things that you all missed. Jaise ke toll naka pe aapko pay karna padega. You should have one like small amount for miscellaneous expenses. Kuch bhi ho sakta hai. Tire puncture ho gaya. Aapko achanak pay karna pada to. So you cannot spend all your money. To 1,000-2,000 aapko uske liye side mein rakhna hai. So ye sab kuch points miss ho gaye. But bahut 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 acha tha. Amazing. Great. Great. I hope it was a learning session for all. If you like this exercise, can you say loved it in the chat box, please? Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Charmi, continue. So, can you take the next slide? So, Jesse. Yeah, is it visible? Expenditure ka slide rahega? Yes.
या तो प्लानिंग क्यों इतना इम्पोर्टेंट है? बिकॉज आपके पास फिक्स अमाउंट था, राइट? 15,000 मैंने आपको दिया था, 2 days दिया था, आपको वो 15,000 में कैसे भी सेट करना था, आपको एक पूरा ट्रिप प्लान करना था. जैसे प्लानिंग घूमने के लिए इम्पोर्टेंट है, वैसे अभी इतना मेहनत करके आपने पैसा कमाया, आप यू सपोज आपने कुछ बिजनेस स्टार्ट किया या फिर किसी को पढ़ाया, इतना सारा मेहनत करके पैसा कमाया है, वो ऐसे ही तो स्पेंड नहीं करोगे, राइट? तो आपको उसको उसके लिए भी प्लानिंग करनी है. जैसे कि देयर आर 3 पॉसिबल वेज यहाँ पे. इज माय स्क्रीन विजिबल प्रॉपरली? ओके. हाँ, देयर आर 3 वेज यहाँ पे सबसे ज्यादा लोग स्पेंड करते हैं. जैसे कि एक हो गया एक्सपेंडिचर. एक्सपेंडिचर मतलब किसी को पता है? खर्चा जो करते हैं. एक्सपेंडिचर, खर्चे को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं एक्सपेंडिचर. मतलब कि दो जगह पे एक्सपेंस होता है बेसिकली. वन इज फिक्स्ड एक्सपेंस, जो जिसका अमाउंट फिक्स है, आपको पता है एवरी मंथ इतना पैसा तो जाने ही वाला है. जैसे कि आपका ट्यूशन फीस, वो फिक्स है कि एवरी मंथ इतना पैसा देना ही है. अगर आप स्विमिंग क्लास जाते हो या कोई भी सपोज म्यूजिक क्लास जाते हो, तो पता है कि एवरी मंथ 1,000 rupees अगर टीचर का फीस है तो वो देना ही है. जिसका अमाउंट फिक्स है, दैट इज कॉल्ड फिक्स्ड एक्सपेंस. जैसे कि हो गया रेंट, जैसे कोई बिल्स हो गए, तो वो अमाउंट आपको पता है कि इतना तो आपको निकालना ही है. तो फर्स्ट अगर आपके पास सपोज आपने 1,000 rupees कमाया, तो फिक्स एक्सपेंस के लिए पहले आप साइड में कर दोगे पैसे. फिर आता है वेरिएबल एक्सपेंस. वेरिएबल मतलब वो अचानक कभी भी, सपोज आपका मूवी का प्लान बन गया जो फिक्स नहीं है, ये मंथ में अचानक आपके फ्रेंड ने कॉल किया, आपने बोला चलो न्यू मूवी आई अपन जाते देखने के लिए, तो वो एक वेरिएबल एक्सपेंस हो गया. ग्रोसरी शॉपिंग है. फिर डिनर का प्लान बन गया, जो आपने प्लान किया हुआ नहीं है, आपको फिक्स अमाउंट नहीं पता है, कभी कुछ 1,000 rupees भी हो सकता है डिनर में, कभी 1,500 rupees भी हो सकता है. जिसका फिक्स अमाउंट नहीं है, दैट इज वेरिएबल एक्सपेंस. जिसका फिक्स अमाउंट है, दैट इज फिक्स एक्सपेंस. ठीक है? एक्सपेंस मतलब क्या? खर्चा. तो पहले तो आप खर्चे के लिए, अभी आपने पैसे कमाए हैं तो कहीं पे तो खर्चोगे, सो पहला वहां पे यूज हो गया. फिर सेविंग्स, कुछ सेव भी करना पड़ेगा हमें. जैसे कि प्लान में आई गेस ब्रूवी सेट के वो थोड़ा पैसा बचाएगी फॉर नेक्स्ट ट्रिप. तो सेविंग इज वेरी इंपॉर्टेंट नेक्स्ट, आपको जो फ्यूचर में करना है उसके लिए. तो आप पिगी बैंक में पैसा सेव करते रहेंगे. बैंक में करना चाहिए एक्चुअली आपको. आप किसी का बैंक अकाउंट है, पता है आपको आपका बैंक अकाउंट है कि नहीं है? Yes, मेरा है. अमेजिंग, गुड गुड. जिसका नहीं है, आपको आपके मॉम डैड को बोलना है कि बैंक अकाउंट खुलवा के दो, उसमें आप पैसे सेव कर सकते हो. सो बेसिकली सेविंग मतलब क्या कि आप who have their bank accounts, please say yes in the chat box. Yes. Yes. Okay. So basically done. Yes, Chandu. Yes. Yeah. So, saving मतलब basically आपने कुछ पैसा बचा लिया फॉर फ्यूचर यूज. डायरेक्टली आपने यूज नहीं किया, बैंक में बचाया या पिगी बैंक में सेव करके रखा. सो दैट इज सेविंग. तो सेविंग मतलब अगर 100 rupees बचे तो वो 100 rupees ही रहेगा. एंड देन कम्स इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टिंग मतलब कि सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट में क्या डिफरेंस है. सेविंग मतलब 100 rupees बचा है, वो 100 rupees ही रहेगी. जैसे कि अभी जब भी मैं आपकी एज की थी, तो तभी वड़ा पाव 12 rupees का मिलता था, करेक्ट? तो वेरी सॉरी. ठीक है, तो अगर मैं, मेरे को ऐसा है कि चलो मुझे 5 साल के बाद वड़ा पाव खाना है, तो 12 rupees मैंने बचा के रखे. ठीक है, अभी अभी कितने का मिलता है वड़ा पाव, किसी को पता है? आप लोग खाते हो ना, कितने का मिलता है वड़ा पाव? 15 to 20 rupees. और मैं जब भी खाती थी तभी 12 rupees का मिलता था. तो अगर मैंने सभी पैसे बचाके, ओके, तो अगर मैंने वो 12 rupees बचा के रखा रहता तभी, एंड अभी मुझे खाना रहता, तो वो 12 rupees में वड़ा पाव मिलता मुझे? यस और नो? मिलता मुझे 12 rupees से वड़ा पाव अभी? अगर अभी मैं स्टॉक पे जाऊँ और बोलूँ 12 rupees में, तो नहीं मिलेगा, राइट? सो सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट में क्या डिफरेंस है कि मेरा अगर मैं पैसे 12 rupees सेव कर रही हूँ, तो वो 12 rupees ही रहेगा. पर अगर वो मुझे, मैं इन्वेस्ट कर रही हूँ कहीं पे, तो वो पैसा मुझे कुछ नहीं करना है, आई डोंट नीड टू डू एनीथिंग. मुझे स्टडी करनी है पर और कुछ नहीं करना है. आई डोंट नीड टू लाइक सेल चॉकलेट और एनीथिंग. मैंने कुछ पैसे बचा के इन्वेस्ट किया, तो दैट मनी विल ग्रो अपने आप.
मतलब कि पैसा पैसा बनाएगा, बोलते ना पैसा पैसा बनाता है, तो पैसा खुद अभी वो 12 रुपीज, 15 रुपीज भी हो सकता है, 20 रुपीज भी हो सकता है, सेविंग में मेरा 12 रुपीज ही रहेगा, पर अगर मैं इन्वेस्ट करती हूँ आई डोंट नीड टू डू एनीथिंग, दैट 12 रुपीज विल बिकम 30 रुपीज, 40 रुपीज एंड मे बी 100 रुपीज एज वेल, करेक्ट? सो दैट इज इन्वेस्टमेंट, मतलब कि एक गोल्ड हो गया, रियल एस्टेट हो गया, ऐसे बहुत सारे अलग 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 इन्वेस्टमेंट प्लेसेस रहती है. अभी वो सब हम लोग ना नेक्स्ट सेशन में सीखेंगे, एक एक म्यूचुअल फंड क्या होता है, गोल्ड क्या होता है, कैसे इन्वेस्ट करना है, कितना इन्वेस्ट करना है, हाउ टू प्लान ऑल दिस थिंग्स, हाउ डू यू नो कि कौन सी इन्वेस्टमेंट में पैसा बढ़ेगा, क्योंकि अभी इन्वेस्टमेंट मतलब पैसा नीचे भी जा सकता है, 12 रुपीज, 10 रुपीज भी हो सकता है, 5 रुपीज भी हो सकता है, तो हमको राइट कौन सी जगह पे इन्वेस्ट करना है जिससे मेरा 12 रुपीज 100 रुपीज हो जाएगा, करेक्ट? सो दैट इज व्हाट इन्वेस्टमेंट इज. तो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इट इन द नेक्स्ट सेशन. तुम सब अटेंड करोगे? विल यू कम ऑन नेक्स्ट संडे? ओके, बिफोर दैट आई हैव अ क्वेश्चन. कौन चाहता है कि अपना 100 रुपीज 100 रुपीज रहे, और कौन चाहता है कि 100 रुपीज का 200 रुपीज हो जाए? 100 रुपीज का उत्तर मैं चाहता 200 हो. Great, thank you so much. So don't worry, we will share all the ideas with respect to investment in our next session. This it will also be as informative as it was today's session. I hope you like playing that small game of planning your investments and planning your trip with your parents today. Did you like it? Yes, sir. There is a question. Charmi, you want to say anything? Yes, yes. So there is also one thing that I want from all of you. One second, I'll share my screen. So, हम लोग ने अर्न कैसे करना है सीखा, यस और नो? यस. इन्वेस्टिंग करना चाहिए, ये समझा आपको, सेविंग करना चाहिए, इन्वेस्ट करना चाहिए, और एक्सपेंसेस भी हो गए, राइट? आई वॉन्ट और एक्सेल शीट नहीं दिख रहा है, एक्सेल दिख रही है? नहीं दिख रहा. लेट मी ट्राई अगेन नाउ. Blank. No, we can't see. Okay, let me try again. Now? No. Sir, if you have it, can you please explain? Because mera share nahi ho raha hai. I don't know what is the problem. When we will learn share market? Next session, we learn share market. Can you see the screen now? Friends? Yes. Yes, Charmi, you can explain them. I've opened it. Okay, so there is one sheet on karke likha hua hai niche, number one. So, wahan pe aapko particulars likha hua hai, correct? Uske andar aapko likhna hai ki aapne kahan se earn kiya. Suppose aapne tuition liya, so you need to write tuition and kitna amount kamaya. फिर नेक्स्ट एक्सपेंसेस रहेगा, तो उसमें आपने उसमें से वो सपोज 200 रुपीज कमाए, तो वो 200 रुपीज में से आपने कितना स्पेंड किया, ठीक है? और आप एक टारगेट लेके चलना, सपोज कि आपने सोच लिया कि एवरी डे आपको 100 रुपीज कैसे भी अर्न करना है, ठीक है? तो आपको मतलब सपोज आपने 100 रुपीज अर्न किया, तो आपने वो अर्न में लिख दिया, उसमें से कुछ आपने सेव किया, तो वो आपको सेविंग का एक पूरा शीट है वहां पे, तो उसमें आपको लिखना है कि आपने किस चीज के लिए सेव किया है, या तो आपने वो पर्टिकुलर्स रहेगा उसमें लिख दिया कि ये चीज के लिए मैंने इतना अमाउंट सेव किया है. अभी इन्वेस्टिंग के लिए आपने थोड़ा पैसा बचाया, आपको ग्रो करना है ना, सबको 100 रुपीज को 200 करना है, तो इन्वेस्टमेंट के लिए कितना अमाउंट आपने डाला है, तो फर्स्ट स्लाइड आपको ऑन कितना किया, उसमें से कितना स्पेंड किया, उसमें से कितना आपने सेव किया, और कितना इन्वेस्ट किया, और उसका पूरा कंपाइलेशन इज इन द लास्ट
स्लाइड आई मीन लास्ट शीट, उसमें आपको पूरा वो फील करना है एंड देन मेरे को वो आपको भेजना है ऑन मे बी बिफोर नेक्स्ट वेबिनार. ठीक है, भेजोगे सब? यस और नो? जो भी आपके साथ आज शेयर किया है, we have tried to put that in an Excel sheet for all the parents who are in the group. Now we will send, Swarnima, don't worry, we will send the sheet as a link to you in the chat box right now. You can download this sheet and also we'll mail you. हम लोग आपको ईमेल भी करेंगे. आपके ईमेल एड्रेसेस, आपके पेरेंट्स के ईमेल एड्रेसेस हमारे पास हैं. इफ यू हैव रजिस्टर्ड, वी हैव योर ईमेल एड्रेसेस. वी विल सेंड दिस शीट टू यू. जैसे आपको चार्मी ने आपको बताया, वी टोल्ड यू द इम्पोर्टेंस ऑफ मनी व्हेन वी बिगन द प्रेजेंटेशन. वी टोल्ड यू हाउ मनी स्टार्टेड, व्हाट इज करेंसी, हाउ इट इवॉल्व्ड फ्रॉम बार्टर सिस्टम टू today currently the electronic way, the method. Then we also tried to share the value of money with you, ki bhai what is the value of money for all of you. Then the exciting exercises that we have shared with you, where we have tried to tell you ki aap paise kaise, dekhiye hum yahi dekhte hain ki hamare parents paise kamate hain aur you are the ones who always get the money. But we have also tried to share with you the idea of how you can make money. What idea you like, you please utilize the idea and share what you have done. Because next week we'll meet again on ideas of how to invest your money. We first want you to do this exercise and make some money. I am not going to number कि आप 1,000 रुपए कमाए या आप 500 रुपए कमाए और 2,000 कमाए, बट यू ट्राई टू थिंक फ्रॉम द फोर वेज दैट चार्मी शेयर्ड विथ यू, विच आइडिया यू आई मीन यू लाइक्ड, एंड बेस्ड ऑन दैट हाउ मच मनी यू मेड इन द लास्ट वीक, आई मीन इन द कमिंग वीक, सॉरी. सो प्लीज डू दिस एक्सरसाइज, इट विल बी अ फन एक्सरसाइज फॉर यू. देयर विल बी अ लॉट ऑफ लर्निंग. And next week, we'll definitely share. Please share with us the ideas that came to your mind. Kya takleef hui, kya maza aaya. Please share everything with us. And we will meet next week. Yes, yeah, and I'll wait for each one of your reply. ठीक है, मुझे सबका नाम भी याद है. हर्ष, आर्या, फेजीना, सब सबके मैं रिप्लाई के लिए वेट करूंगी. यू नीड टू मेल मी और यू कैन कॉल और मैसेज एज वेल. ओके, मैं सबका नाम याद है, नेक्स्ट टाइम मैं पूछूंगी. सो आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू पार्टिसिपेट. ओके, इट विल बी फन. यू विल लर्न समथिंग दैट इज नॉट टॉट इन द बुक्स. ओके, ऑल द बेस्ट. So just let us. I had a doubt that right now I am a student, right? So I can't just sell my stuff and make money if I don't want to. So and if like no one takes what I make from my skill, and how should I save people's time? Great. So those are four ideas that we have just that we came out with our brainstorming. The idea is ki use your think, talk to your parents, talk to your friends, think hard. Look, if making money was that easy, everyone would have made money, right? We want you to think कि आपको कौन सा आइडिया पसंद आया. आपको शायद चार में से दो आइडिया पसंद आए या एक ही आइडिया पसंद आए. You have to work hard towards you. Your parents are also, that's exactly what I want you to think. Your parents are also working hard day and night making money for all of you. We are just giving you this 1 week exercise for you to think. Aap sochiye ki aap kaun se idea se paisa kamane wale. It's also okay. I want to add. Yes, okay, sorry sir, I'm very sorry. Continue. That's okay. No, please bolo. Okay, yes. So basically इतने सारे ideas थे, तो it is not necessary कि आपके लिए सब ideas work करे या first idea जो आपने select किया work करे. It is okay if आपने कुछ first आपने painting बनाया, तो आपने बोला कि how do I sell it. So you need to call your relatives, you need to tell your friends. This is the part of marketing. मतलब कि आपको लोगों को बताने कि you are doing this. So this is also one skill that you will learn when you are starting something new. ठीक है, if फिर भी work नहीं करना कर रहा है तो next idea try करना है आपको. हर time हर एक idea work करना जरूरी नहीं है. You can try another idea, right? तो but ऐसा नहीं है कि आप stop कर दो, correct? Yeah. तो yes. It's okay.
if you have a problem, but what I expect is that you at least try, how much ever you, it's possible, whatever idea works for you. हमने बहुत कोशिश किया है टू गेट दिस वर्कशॉप शॉर्ट एंड सिंपल फॉर यू. सो इट्स एन अटेम्प्ट ऑफ मनी मैटर्स कि आपको इससे कुछ इंस्पिरेशन मिले, आपको आइडियाज मिले. ऑल द पेरेंट्स हु आर देयर इन दिस वेबिनार, आई एक्सपेक्ट यू टू प्लीज टॉक टू योर चिल्ड्रन. वी हैव ट्राइड टू मेक इट एज सिंपल फॉर देम टू अंडरस्टैंड. देर आर थिंग्स विच आई वॉन्ट देम टू डू बाई देमसेल्व्स. So let them do it, let them explore, let them make, let them use their own brains and come out with some ideas. Okay. Bhuvi, thank you so much. I can see your father. Please discuss this with your parents and come out with some ideas. Next week, tell us, aapne kya kya koshish kiya. Don't worry. Don't be scared if you fail, if you are not able to make, not able to make money. But see to it that you are using some ideas and able to do something about it. Okay. If you love the session, just please type loved in the chat box. Me and my team will be really motivated to keep on doing some informative sessions like this in the future for all of you. If you like the session, please type. Thank you so much, Vishru. Thank you. Thank you, Fajina, for all the love. Thank you, Swarnima. Great. Charmi, is there a feedback that we are feedback form? Yes. I'll send in a minute. My chat. Before all of you leave, there is a feedback form that we have made. Please put your comments in that. अगर आपको कोई भी चीज अच्छी नहीं लगी तो please डालिए. क्या अच्छा लगा please वो डालिए. So we will be able to improve our sessions also for the future. Thank you so much all. Thank you, Misreen. Thank you, Nimisha. Thank you, sir. Thank you for all the love. Charmi, happy birthday to your daughter, Gautam. Thank you so much, Fajina. Arya also is there, by the way, in the session. Happy birthday, Arya. Thank you. Yeah, Arya. Send us feedback form. Yeah. There's a feedback form. I just take 1 minute and just at least click on the link and please fill that form. It will be a real motivation for us here at Money Matters. I hope the session was not boring. Very interesting, sir. Thank you so much. Okay, we are at the end of the session. I again want to thank all of you and at Team Money Matters signing off and see you next week. Goodbye. See you. Thank you. Goodbye. Bye-bye. Bye. Have a great Sunday. Bye-bye. Bye-bye.